जे कि बहुत दिन बन से जे कि खाना बनाए रहल छै, बहुत खुशी के बात छै। हाँ, पिवार के तरुआ बनबै छै आ कहै छै फरार भ जाले। और देखिए जे कि वीडियो निकाले से कहां गेलै भाभी जे छै के या देखियो खाना बनबै छै, देखै छै ना। त कुछ संदेश देला चाहे छै साथी सबके तकाउ त। साथी सब 12-1 बजे से पहले कोशिश करब आबे के। धन्यवाद। साथी सब चीज से सब याद